चलो घर में कुछ पौधे लगाएं, राह को अपने पेड़ों से सजाएं। धरा को धानी चुनर ओढ़ाकर पर्यावरण दिवस हम मनाएं। दाना पानी पशु पक्षी को डालें, पानी बचाओ अभियान चलाएं। प्लास्टिक का उपयोग छोड़कर पर्यावरण दिवस हम मनाएं। गायों की भी हम भूख मिटाएं, बचे फल सब्जी उन्हें खिलाएं। नई पीढ़ी को ये बात समझाएं, पर्यावरण दिवस हम मनाएं। पंच तत्वों के आधार को जानें, प्रकृति जीवन दायिनी पहचानें। प्यारे जंगल भी मंगल रह पाएं, पर्यावरण दिवस हम मनाएं। व्यर्थ में बिजली कोई न जलाएं, बहती नदियां को निर्मल बनाएं। कुदरत अपनी माता कहलाएं, पर्यावरण दिवस हम मनाएं।